हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर सलमान और आज मैं आपके सामने बात करने वाला हूं हिकअप्स यानी हिचकी। ज़्यादातर केसों में देखा गया है कि हिचकी एक बार आती है, दो चार बार आई चली गई, लेकिन कभी कभी देखा जाता है कि हिचकी बहुत ज़्यादा आती है। तो परेशानी की बात है। हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन प्रतिवर्धी क्रिया है, जो कि क्या होता है कि हमारे एब्डोमिनल में डायफ्राम की मसल्स के रेगुलर कॉन्ट्रैक्शन के कारण जो है हमें हिचकी आती है, जो हमें बहुत नुकसान करती है। हम बात करेंगे कि हमें हिचकी क्यों आती है, इसके कॉजेज़ की बात करेंगे। तो इसका पहला कॉजेज़ है एल्कोहलिक या अत्यधिक कार्बोनेटिक फ्लूइड का सेवन करना। जब हम ज़्यादा मात्रा में अल्कोहल लेने लगते हैं तो कभी कभी हिचकी इस वजह से भी आने लगती है। या फिर ऐसा होता है कि ओवर डाइट अगर हम ले लेते हैं तब भी हिचकी आने लगती है। किसी किसी को, सबको नहीं आती है। और इसका एक ये भी कारण है कि ऑयली स्पाइस आइटम लेना। ऑयली स्पाइस आइटम अगर आप लेते हैं तब हिचकी आने लगती है। या फिर कभी कभी ऐसा होता है कि हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं और चबा के नहीं खाते हैं, इसकी वजह से भी हिचकी आती है। और भी इसके कई सारे कारण हैं, लेकिन हम कुछ ही कारण की बात करेंगे। इसका एक कॉन्स्टिपेशन भी एक कारण है, कब्ज। और इसका जो है गेस्टेशनल कंडीशन में भी जो है जब गेस्टेशनल कंडीशन ख़राब हो जाती है तब भी हिचकी किसी किसी को आती है। कई बार नर्व डैमेज हो जाती है, उसकी वजह से भी आती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं। पहले हम घरेलू ट्रीटमेंट की बात करेंगे। घरेलू ट्रीटमेंट में क्या करना चाहिए कि हमें ठंडा पानी पीना चाहिए या फिर ठंडे पानी से गलाले करने चाहिए, जिससे हिचकी आपकी बंद हो जाए। अगर फिर भी नहीं बंद होती है तो आप छोटा सा आइस का टुकड़ा लें और उसको मुंह में रख के चूसें। चूसने से क्या होगा कि आपका माइंड डिस्टर्ब होगा, जिससे हिचकी स्वतः बंद हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं बंद होती है तो आप ठंडा पानी लें और उसको घूट घूट करके पिएं, जिससे आपका माइंड डिस्टर्ब हो और हिचकी बंद हो जाए। इसके अलावा आप गहरी सांस ले सकते हैं या हवा को मुंह में बंद करके रखें। ठीक है, गहरी सांस। जब हम मुंह को बंद करके रखेंगे और नाक से भी सांस नहीं लेंगे तो क्या रहता है कि ब्लड में CO2 की मात्रा बढ़ जाएगी, और जब CO2 की मात्रा बढ़ेगी तो हमारा माइंड डिस्टर्ब हो जाएगा। जब माइंड डिस्टर्ब होगा उस वजह से भी हिचकियाँ बंद हो जाती हैं। इसको जो है लगभग 2-4 बार दोहराने से हिचकियाँ बंद हो जाती हैं। अगर फिर भी नहीं बंद होती हैं तो आप 1 चम्मच शुगर यानी चीनी लें और चीनी को मुंह में रखें और थोड़ा सा जो है चूसें, लगभग 4-5 सेकेंड, और फिर पानी पी लें और चीनी सब गटक जाए, तब भी हिचकी बंद हो जाती है। लेकिन अगर घरेलू उपचार से नहीं बंद होती हैं तो हमें एलोपैथिक ट्रीटमेंट में आना चाहिए। एलोपैथिक में एक सिरप आती है RID, एनेस्थेटिक विद एंटासिड सस्पेंशन, जो कि सुबह शाम 2-2 चम्मच पीने से हिचकियाँ बंद हो जाती हैं। और इसके साथ हमें जो है क्या बोलते हैं, ड्रोटिन DS, ड्रोट्रावेरिन 80 mg सुबह शाम लें, ताकि हिचकी की वजह से पेट में कोई प्रॉब्लम ना आए। और अगर इससे भी नहीं बंद होता है तो एक लियोफेन आती है टैबलेट, जिसके अंदर फार्मूला रहता है आपका बैक्लोफेन 10 mg। सुबह शाम एक एक गोली लें, इंशाल्लाह इससे बंद हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होता है, बंद होती है, तो आप ड्रोटीन 2 ml सुबह शाम मसल्स में दे सकते हैं, जिससे आपकी हिचकी बंद हो जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करें।